दोस्तों, हमारे दिमाग में ये ख्याल कई बार आता है कि हमें खाना खाते समय आखिर हिचकियाँ क्यों आती है। तो चलिए आज हम इसी टॉपिक पर बात करते हैं, आखिर इसके पीछे का कारण क्या है। उससे पहले आप चैनल पर नए हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। अक्सर ऐसा उस समय होता है जब हम खाते वक्त बातें करते हैं या हमारा दिमाग किसी और दिशा में होता है। बड़े बुजुर्गों ने सही कहा है कि खाना खाते वक्त हमें बात नहीं करनी चाहिए। अगर हम इसके पीछे का लॉजिक देखें तो हमारे मुंह में गर्सिका के पीछे एक स्थान होता है जिसे एपिग्लोटिक्स बोला जाता है, जो एक यातायात पुलिस की तरह कार्य करता है। जब भी हम हवा को सांस के रूप में लेते हैं तो एपिग्लोटिक्स जो है खाने के नली को बंद कर देता है, और खाना खाते वक्त हमारा माइंड अगर थोड़ा सा डाइवर्ट रहता है, किसी और दिशा में रहता है, वो एपिग्लोटिक्स को संकेत नहीं दे पाता है, तब ये कंफ्यूज हो जाता है और ये जो हम खाना खाते हैं वो श्वास नली की तरफ चला जाता है, जिसकी वजह से जो है हमें हिचकियाँ आना प्रारंभ हो जाती है। और श्वास नली जब डायफ्राम इसको नीचे से हवा को धक्का लगाएगी तो श्वास नली इस खाने को बाहर की तरफ फेंकेगी, और अगर ये बाहर की तरफ फेंकेगा तो हमारे नाक से ये इसको निकाल देगा। तो दोस्तों, यही वजह रहती है खाना खाते वक्त